तो गाइस हम सबसे पहले इंस्टाग्राम की वीडियो देखेंगे, उसके बाद उसके फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। मेरी अम्मी सबसे अच्छी है। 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 मेरी अम्मी बहुत अच्छी से बहुत अच्छे से चलिए गाइस। तो चलिए शुरू करते हैं। लास्ट में डीजल इंजन स्टार्ट हो गया था। Venom inspired by Daddy. अम्मी तो ऑप्टिमस प्राइम निकली।